Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। यदि आप भी काइन मास्टर का यूज़ करते हैं और आपको यह प्रॉब्लम आ रही है कि आप जब भी कोई वीडियो को एडिट करते हैं तो उसकी वॉइस लास्ट में कम हो जाती है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम काइन मास्टर को ओपन करेंगे और यहाँ पर हम कोई भी प्रोजेक्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम एक वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे ये एक सॉन्ग है हमारे पास, तो इसकी साइज़ को हम थोड़ा कम कर लेते हैं ताकि हम इसे अच्छे से प्ले कर सकें। तो अभी हमने इससे साइज़ को थोड़ा कम कर लिया है, तो मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। मैं ही तुम्हारे लिए पागल नहीं था, तुम भी। यहाँ पर आपने देखा इसकी वॉइस लास्ट में बहुत कम हो जाती है। तो जैसे मैं आपको एक बार फिर से प्ले करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं लास्ट में इसकी वॉइस बहुत कम हो रही है। यदि आपको भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, तो ट्रिक बहुत ही सिंपल है। आपको यहाँ पर ये एरर का निशान दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिखेगा ऑडियो फेड आउट। तो यहाँ पर ये ऑन होता है, तो आपको इसे ऑफ कर लेना है। उसके बाद आपको राइट पे क्लिक करना होगा, तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो अभी हम इसे फिर से प्ले करके देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सॉन्ग पूरी तरह प्ले हुआ है और जो आवाज़ कम हो रही थी वो यहाँ पर ठीक हो गई है। तो अभी हम इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं और कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही।